Hello viewers, assalamu alaikum, good morning, good afternoon, good evening, wherever you are, whatever part of the world you are. This is your host and host Aijaz Qureshi, all the way from Toronto, Canada, with today's the Aijaz Qureshi show. Today our topic of the show is dignity, compassion and respect. For this we have invited our great friend. Her name is Shama Munshi. She is originally from Menlo Park, California, USA, but she's now living in Karachi full-time. She's a veteran politician. She has been involved in politics heavily. And she has held lots and lots of senior positions in a very famous political party. We'll talk about her political career as well on the show. Currently, she's working with the Journalists for International Peace. And in the past, she has also worked for FPCCI, which is the Federation of Pakistan Chamber of Commerce and Industry. She has been working for weekly Urdu Commerce Bulletin, and she has been working for Status Showcase and Social. So let's welcome our esteemed guest on the show, Shama Munshi. Shama, welcome to the show. Thank you so much for inviting me. Thanks a lot. I'm extremely honored. Thank you so much. So nice of you. So, Shama, let's start with your childhood. Where did you get education, and how was your childhood look like? I mean, was somebody in politics that inspired you to come to the politics from childhood? Yes, of course. During my childhood, mashallah, I am the sister of seven brothers. Mashallah. And I was like, yeah. And my yani, brothers had yani, logon ko matat rehna chahiye. Exactly. Kut and mashallah, my brother always had raised me like a little brother of them. And I was like a very, like a tomboy since inception. So, jagralu and very, you know, quarrelsome sort of a person. And I was very bold since inception, big neck. So, when I grew up, I had this thing in my mind that I have to achieve something in my life. Then, of course, I had some period of my childhood in California as well, where I studied for some while. Then I came back to Pakistan. I did my matriculation from Pakistan, then done my master's from Karachi University. I was position holder both in honors and master's. And अच्छा किसमें किसमें आपने मास्टर्स किया आपने जर्नलिज्म में किया मास कम्युनिकेशन में किया इंटरनेशनल रिलेशंस एंड आई वाज अ पोजीशन होल्डर माशाल्लाह वेरी गुड बहुत अच्छे ठीक है ठीक है आफ्टर डूइंग माय मास्टर्स आई हैड टू थिंक दैट आई विल डू माय सीएसएस बट अनफॉर्चूनेटली माय मदर डाइड सो आई कुड नॉट अकॉम्प्लिश माय ड्रीम सो देन आई डिसाइडेड आई मेड अप माय माइंड टू कम इनटू द पॉलिटिक्स I had the background, of course, you must have heard the name of Aziza Munshi. Yes. As my relative, father was a banker. He was president from UBR. My brothers, they always had boosted up my confidence, and they always had, you know, always had encouraged me. They never put any sort of hindrances in accomplishing my dreams and all. So when I completed my master's, I decided to come into politics for my empowerment and all. Then we had our family friend, P. Sain Pagara. My father talked to him and he said that she's more than welcome. And I joined politics, I vividly remember, back in January or December 2012 or January 2013. But after the passage of 2 months, luckily I met Mr. Raza Harun from MQM. Okay. He saw one of my talk show on Business Plus. When okay. he watched it, he just gave me a call and asked me to visit 90. So when I visited there, he literally asked me to join Ampia. And then during election 2013, I joined Ampia and I came into politics. Very nice. Very nice. And there is no, you know, way, no, there is no looking back after that. Like then I was inducted into Rapta committee. I was like very much active over there. I was a part of their media team. I had participated in many talk shows as well. Oh, very nice. That's great. So did you stay in Pakistan while you were working for MQM, or did you travel to UK?
Of course, I traveled a lot when I was like working for MQ and for PMLF as well. I get a lot of exposure for traveling things around, but unluckily, I didn't get the time to move abroad during my tenure with MQM. But now since I'm free, you know, so like, and now I'm deciding to move on, and I hope I am coming towards to you in coming future, inshallah. Inshallah, we'll see you here, and we'll host you definitely. There are a few people watching the show. Khurshid, Alam Khurshid, Naeem Ahmed, Adnan Ali. These guys are watching the show. Naeem Ahmed is saying, very nice, sir. Muhammad Rashid Hassan also joined the show. Thank you so much, friends, for joining the show. Today we have Shama Munshi. She's a politician on our show, and we're going to talk about dignity, compassion, and respect. So let's dive into our topic, Shama. How do we define dignity? Kya dignity kya cheez hai? Hum faham alfaz mein agar hum kisi ko samjhane lage ke dignity kya cheez hai, to aap kaise usko define karenge? I mean, dignity is such a vast, you know, sort of word. But according to my perception, in my view, it's like it is the way how do you carry yourself elegantly. आप अपने आप को पर वकार तरीके से किस तरह से carry करते हैं, or the way or style in a very composed and in a very sober manner. That is what the dignity is all about in my side, in my view. How do you carry yourself in a purvakar way is the dignity. Purvakar way. ठीक है. In a dignified manner. ठीक है. ठीक है. Compassion को आप किस तरह define करेंगे? Compassion again is the feeling of love, and it's a feeling of love towards those who are like suffering from deprivation, or like we are showering our a feeling of pity, or towards or concern towards those who are like deprived. So it's like in my point of view, compassion is like aap un logon ko mohabbat dein jo iske mustahiq hain, jo ke aap किसी तरह से जिंदगी में लैक करते हैं, किसी तरह से आपकी तवज्जो के मुस्तहिक, तो मेरी नजर में वो कंपैशन है, मोहब्बत है. ठीक है, बहुत सही. डिग्निटी डिफाइन कर लिया, कंपैशन को डिफाइन कर लिया. तीसरी इंग्रेडिएंट हमारा रह गया फॉर हैविंग अ सक्सेसफुल लाइफ इज रिस्पेक्ट. रिस्पेक्ट को किस तरह डिफाइन करेंगे आप? मेरे ख्याल में इट्स अ वेरी कॉम्प्लिकेटेड टर्म. रिस्पेक्ट इज माय साइड इज एक्चुअली आप bilateral or reciprocal sort of feeling, and feeling of appreciation, of admiration for someone, or holding the feeling of regard for someone. Like I hold a lot of regard for you, and you must be on like you. It's like you get a vibe from other side whether you are that guy or that person is like having respect for you or not, because ye cheez aisi hai, izzat aisi cheez hai जो आपको महसूस होती है आपके रवैयों में, आपके बोलने चालने के अंदाज में, और तो वे आप दूसरों को जिस तरह से बिहेव करते हैं, एटीट्यूड शो करते हैं, वो चीज दिखाती है कि आप किसकी इज्जत कर रहे हैं या आप उसको रिस्पेक्ट कर रहे हैं. और मेरे ख्याल में रिस्पेक्ट ऐसी चीज है विच इज एविडेंट फ्रॉम योर फेशियल एक्सप्रेशन. तो मैं इस चीज को बहुत ज्यादा लाइक, मेरे लिए, मैं जिस किस्म की बंदी हूँ, मेरे लिए सबसे ज्यादा अहम चीज होती है सामने वाले बंदे के एक्सप्रेशन. अगर मुझे सामने वाले बंदे की बॉडी लैंग्वेज से ये लगे कि ही इज अवॉइडिंग मी, और वो मुझे उतना ही चाहता है बात करना, तो फिर मैं उस अपने एक साथ लिमिट से आई नेवर गो बियॉन्ड दैट. तो मैं, मुझे पता है कि मुझे उसको कितना रखना है फासले पे और कितना रखना है, क्योंकि इज्जत आपको वही देता है जो कि आपके लिए कोई रिगार्ड सकता है, आपके लिए कोई फीलिंग सकता है. बिल्कुल बिल्कुल ठीक कहा आपने. कुछ और दोस्तों ने हमें ज्वाइन किया है. वी हैव मोहम्मद राशिद हसन विद अस, फातिमा रमजान विद अस. थैंक यू सो मच फातिमा फॉर ज्वाइनिंग. शी इज सेइंग वेरी नाइस सर, थैंक यू सो मच फॉर लाइकिंग द शो. नाइस, आपकी वजह से ये शो होता है. जरीन सत्तार गनी वाला ने ज्वाइन किया, हमारी बहन है कराची में, बहुत सारी दुआएं करती रहती है हमारे लिए, और बड़ी प्यारी बहन हमारी कराची से है. फातिमा रमजान कह रही है ग्रेट टॉपिक. हाँ जी बिल्कुल, ग्रेट गेस्ट के लिए ग्रेट टॉपिक ही रखना पड़ता है ना, तो क्या करें. इसलिए बहुत शुक्रिया आपका पसंद करने का. श्वेता बर्मन घोष हमारी बहन है, उन्होंने ज्वाइन किया हुआ है साउथ अफ्रीका से. बहुत बहुत शुक्रिया श्वेता आपका शो पे आने का.
बहुत धन्यवाद. अनवर खान बलोच साहब ने ज्वाइन किया है, मुसर्रत यास्मीन भी हमारे साथ हैं और अखलाक अहमद जॉइंट्स हमारे साथ हैं, मोहम्मद अलहा राव भाई हमारे साथ हैं. जनाब आप भी जो है वो बड़ा जबरदस्त काम कर रहे हैं, इस्लामाबाद सेज के सीईओ हैं और वहां पर लिखते हैं डॉन के लिए भी, डॉन न्यूज के लिए भी लिखते रहे हैं पास में, और इंशाल्लाह आप इनको भी मेरे शो पर जरूर मेहमान देखेंगे जल्दी. शमा, लेट्स गेट बैक टू अवर टॉपिक. आपने अगर कोई व्यूअर सवाल पूछना है शमा मुंशी से रिगार्डिंग हर करियर या व्हाट शी इज डूइंग, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिख दिया है व्हाट शी इज अप टू, तो आप प्लीज जरूर कमेंट करके पूछिए और फिर ये इंशाल्लाह उसका जवाब देने की कोशिश करेंगी. टॉपिक से रिलेटेड कोई भी सवाल आप पूछ सकते हैं. थैंक यू सो मच शमा. हम जिंदगी गुजारने के लिए जो ये तीन इंग्रेडिएंट हैं, जैसा आपने फरमाया, डिग्निटी, कंपैशन, रिस्पेक्ट, बहुत जरूरी है. अगर ये तीन इंग्रेडिएंट हम अपनी लाइफ में से निकाल दें, माइनस कर दें, तो विल एंड अप नोवेयर, वी आर नोबडी. ठीक है ना, पर्सन विद नो डिग्निटी यू नो कैन गेट एनी फार, पर्सन विदाउट कंपैशन कैन नॉट गेट एनी फर्दर, पर्सन विदाउट रिस्पेक्ट कैन नॉट गेट एनी फर्दर. तो ये तीन चीजें बहुत ही क्रिटिकल की चीजें हैं. कहां से सीखते हैं हम ये चीजें? मेरे ख्याल में तो जा साहब ये आपकी इनबिल्ट चीजें जो ये आपकी आपकी जबलत में आपकी आपकी नेचर का पार्ट होती हैं. एक बच्चा जब अपनी आंख खोलता है तो सबसे पहले जो फीलिंग्स वो रिसीव करता है वो मोहब्बत होती है, चाहे वो उसको माँ बाप से मिले, चाहे वो अपने रिलेटिव से मिले, चाहे अपने सराउंडिंग से मिले. तो ये कंपैशन की फीलिंग्स जो बच्चा जब जैसे जैसे ग्रो कर रहा होता है वैसे वैसे उसको मिलती है. ऑफकोर्स जब बच्चा बड़ा होता है तो वो सेंसलेस होता है. जब वो सेंसलेस होता है तो उसको बहुत सारी चीज़ों के प्रोज एंड कॉन्स नहीं पता होते कि हाउ टू कैरी हिमसेल्फ, वो किस तरह से लोगों के सामने बिहेव करे, क्योंकि वो बहुत चाइल्डिश होता है, बहुत इनोसेंट होता है. तो लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम जैसे जैसे वो आगे बढ़ता है उसको रियलाइजेशन आती है, जब वो स्कूल जाता है या एटिकेट या मैनर्स लर्न कर रहा होता है अपनी फैमिली से, अपने एल्डर्स से, अपने सराउंडिंग से, तो ही कम टू नो के व्हाट एक्चुअली द डिग्निटी इज ऑल अबाउट. उसको अपने ऑफ कोर्स बच्चा जब होता है लाइक आई कैन कोट माय सेल्फ, व्हेन आई वाज अ चाइल्ड आई वाज वेरी बबली वेरी लाइवली और मैं बहुत पागल सा एक टॉमबॉय होती थी, ये इसको मार दिया उसको मार दिया. बट विद द पैसेज ऑफ टाइम ग्रेजुअली मुझे पता चला नहीं, मैं सिर्फ ये नहीं कि मैं मुझे भाइयों ने लड़कों की तरफ पाला है तो मैं लड़की लड़का हूँ, नहीं, मेरी सोसाइटी के भी कुछ ऐसी चीजें हैं, ट्रेडिशन है, वैल्यूज है, नॉर्म्स है, जिसको आई एम सपोज टू अबाइड बाय. और जब मैंने व्हेन आई एम सपोज टू अबाइड बाय तो ऑफ कोर्स मेरी अंदर एक डिग्निटी एलिगेंस आता है, तो मैंने उसको जो है फिर ऑफ कोर्स मैं अपने सराउंडिंग से सीखती हूँ, अपने स्कूल से सीखती हूँ, अपने बड़ों से सीखती हूँ. इस तरह से रिस्पेक्ट है. आप स्कूल जाते हो, आप छोटे होते हो, अगर आपको किसी के सामने आपके पेरेंट्स हार्शली डांट दें, स्कोल्ड कर दें, या स्कूल में आपकी शाउटिंग आपके ऊपर शाउट हो, किसी बात पे आपको डांट पड़े, मार पड़े, कुछ भी व्हाट एवर, तो आपकी आपकी ईगो हर्ट होती है, आपकी सेल्फ स्टीम हर्ट होती है. उस वक्त आपको पता चलता है व्हाट एक्चुअली योर सेल्फ स्टीम योर रिस्पेक्ट इज ऑल अबाउट. तो वो खुद ब खुद आपके अंदर एक फीलिंग्स होती है कि आपको पता चलता है कि जिंदगी में रिस्पेक्ट की कितनी वैल्यू है और रिस्पेक्ट के बगैर लाइफ में कुछ भी नहीं है. तो मेरे ख्याल में ये जो आपने टॉपिक आज को चूज किया है बहुत अच्छा है माशाल्लाह से, और इसके बगैर जिंदगी चल ही नहीं सकती. अगर हमारी लाइफ में डिग्निटी ना हो, हमारी लाइफ में रिस्पेक्ट के एलिमेंट ना हो, या हमारे लाइफ में कंपैशन ना हो, तो वी आर ऑल लाइक अ जानवर, एन एनिमल, जिसको जिसमें ऑफकोर्स हम जानवर में इंसान में फर्क इसी चीज का है कि जानवर इनमें ये सारे जो एहसास होते हैं ये नहीं होते. हम इंसानों में ये एहसास कूट कूट के भरे होते हैं जो हम अपने बड़ों से, अपनी सोसाइटी से, अपने सोशल वैल्यूज से, अपने सराउंडिंग से सीखते हैं. बिल्कुल ठीक कहा आपने. कुछ और लोगों ने ज्वाइन कर लिया है शो को, जिनका मैं नाम लेना चाहूंगा. ठाकुर टीमत सिंह ने ज्वाइन किया हुआ है. हाय, आई एम फ्रॉम पाकिस्तान जनाब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग कीमत सिंह साहब, ठाकुर जी. और तफसीरुद्दीन भाई ने ऑटोवा से ज्वाइन किया हुआ है, कनाडा से, हमारे बड़े प्यारे दोस्त और भाई.
कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम, माशाल्लाह जनाब बहुत बहुत शुक्रिया, वालेकुम अस्सलाम, तारीफ करने का बहुत शुक्रिया। हर्षप्रीत कौर बग्गा जो हैं वो बड़ी जबरदस्त सिंगर हैं, मेरे शो पर सून आने वाली हैं, आप इनको देखेंगे। और बड़ी छोटी सी हैं मगर इन्होंने बड़ा धमाका खेज जो है वो गाना गाती हैं। थैंक यू सो मच। रिजवान अकरम साहब ने भी ज्वाइन किया है। रिजवान भाई बहुत शुक्रिया, बड़े अरसे के बाद आपको मैंने शो पर देखा, कीप कमिंग टू द शो। मोहम्मद इरफान अनवर भाई ने ज्वाइन किया हुआ है। सैयद सलमान गिलानी साहब ने ज्वाइन किया हुआ है, बहुत शुक्रिया शाह साहब आपका। और अली डोगर भाई हमारे यहाँ पर जीना टेलीविजन पे होस्ट हैं और शो कर रन करते हैं माशाल्लाह से, उन्होंने भी ज्वाइन किया है। बहुत बहुत शुक्रिया तमाम दोस्तों का शो ज्वाइन करने का। आप लोगों को शो अगर पसंद आए तो जरूर इसको फॉरवर्ड कीजिएगा, शेयर कीजिएगा ताकि लोग भी इससे महसूस हो सकें। अली भाई कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम अस्सलाम जनाब, बहुत शुक्रिया। और तफसीरुद्दीन भाई का एक सवाल है कि व्हाट इज रोल ऑफ पनिशमेंट इन किड्स रेजिंग, ये एक सवाल किया है इन्होंने कि बच्चों पे सख्ती या उनको सजा देने का क्या रोल है उनकी ग्रोथ में, जब उनको हम बच्चों को जब बच्चों की सीखने की एज होती है, सीख रहे होते हैं। ये सवाल क्यों ना हम इस वक्त इसको जरा होल्ड करें। तफसीर भाई आपका सवाल हम होल्ड करते हैं, पहले हम ये देखते हैं कि हमारा जो मुआशरा है शमा, जो हमारे इर्द गिर्द हम भी उसका हिस्सा है, इन तीन चीजों के हवाले से क्या इश्यूज आपको नजर आते हैं, एक एक को लीजिए और उसकी कुछ एग्जांपल्स अगर आप हमें बगैर किसी पार्टी का नाम लिए हुए, बगैर किसी शख्स का नाम लिए हुए, एक जनरलाइज वे में हम बात करेंगे कि डिग्निटी के हवाले से हमारे सोसाइटी में क्या इश्यूज नजर आते हैं या कंपैशन के या रिस्पेक्ट के। इजाज़ साहब, इज्जत के बारे में, रिस्पेक्ट के बारे में तो मैं आपको एक छोटा सा कोटेशन देना चाहूंगी कि एक शेर है बहुत जबरदस्त सा, शायद आपको भी अच्छा लगे। कहीं मैंने पढ़ा था और मैंने उसको अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करना सीखा विद द ग्रेजुअली विद द पैसेज ऑफ टाइम, क्योंकि आप जब छोटे होते हैं, छोटे से आप बड़े होते हैं, तो बहुत सारी आप फैमिली वैल्यूज लर्न कर रहे होते हैं जिसमें एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है मुरव्वत का। आप बहुत सारे लोगों को इग्नोर कर देते हैं, वो आपको बहुत सारी से काफी बातें कर जाते हैं टॉन्टिंग स्टाइल में। आप ऑफकोर्स जब एक औरत, एक लड़की सोसाइटी से बाहर आती है तो उसको 10 चीजें, किस्म की चीजें फेस करनी पड़ती हैं, एलिगेशन भी होते हैं और जो है डिफरेंट किस्म के जो है ब्लेम्स लेवल किए जाते हैं, लैक पोलिंग, करेक्टर असैसिनेशन स्पेशली इन पाकिस्तान, और मेरे ख्याल में अब्रॉड में भी यही है कि करेक्टर असैसिनेशन खवातीन को लेकर बहुत किया जाता है ताकि उनकी हरासमेंट हो और फिर वो लोग इतना ज्यादा डिमोटिवेट हो जाएं कि वो परेशान होकर घर बैठ जाएं, क्योंकि मैं जिस फैमिली से बिलोंग करती हूँ वहाँ पे एक बहुत ऑफ कोर्स ही मेरे फैमिली में एक बहुत बड़ा वो था कि मैं सारी उसको छोड़कर एक घर की लड़की जो है, जो कि हमारे यहाँ से कभी खवातीन पॉलिटिक्स में नहीं आई, पॉलिटिक्स में आ गई, मैंने फैमिली वैल्यूज को चैलेंज किया, तो मुझे आई हैड टू हैव लॉट ऑफ थिंग्स। मेरी फैमिली माशाल्लाह हाईली क्वालिफाइड, लेकिन मेरी इमीडिएट फैमिली से आई टुक परमिशन फ्रॉम माय फादर कि नहीं, आई विल गो टू कराची यूनिवर्सिटी, और मैं कराची यूनिवर्सिटी में जाकर दिखाऊंगी कि गर्लफ्रेंड के दूर पर बॉयफ्रेंड के दूर के पास मेरे पास कोई गर्लफ्रेंड नहीं होगा, आई जस्ट फोकस ऑन माय स्टडीज। और मेरे कराची यूनिवर्सिटी के आई थिंक फ्रेंड्स अभी होंगे ऑनलाइन, वो आपको इस बात को बता सकते हैं, गवाही दे सकते हैं कि व्हेन आई वाज अ पार्ट ऑफ कराची यूनिवर्सिटी, मुझे मिस यूनिवर्सिटी, मिस आईआर कराची यूनिवर्सिटी और डिफरेंट वो मिले, क्योंकि आई ऑलवेज यूज्ड टू वेयर चूड़ीदार पजामा, तो जो है, और फिर मैंने किसी लड़के से बात नहीं करनी थी, सिर्फ अपनी स्टडीज पे फोकस रखना था और रोज डेली बेसिस पे एक नया सूट होता था, क्योंकि मैं बहुत लाडली थी अपने भाइयों की, अब्बा की, मामा की, तो मैं रोज एक नया सूट पहन के तैयार थी, लेकिन सिर्फ चूड़ीदार पजामा, आई वॉज लाइक फेमस। तो मुझे यहाँ मैं ये बताना चाहती कि जब मैं सारी फैमिली बैरियर्स वगैरह तोड़ के यूनिवर्सिटी में आई, पॉलिटिक्स में आई, तो ऑफकोर्स मुझे बहुत सारी किस्म की बातें सुननी पड़ी सोसाइटी से, अपनी फैमिली के लोगों से, तो उस वक्त मैंने एक चीज लान की कि मैंने उससे उसके मैंने बस सिर्फ एक बार उससे उसके लहजे में बात की, मैंने बस सिर्फ उससे उसके एक बार उसके लहजे में बात की, फिर वो मेरी इज्जत करने लगा। तो बात यही है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो उनको आपकी अगर इज्जत नहीं कर रहे होते तो आपको उनके लेवल पे उतरना पड़ता है,
हालांकि मैं उन लोगों में से नहीं हूँ जो लोगों के सतह पे होते रहते उनको बात करें, क्योंकि मेरे लिए बहुत सारी चीजें मैटर करती हैं, मेरा फैमिली बैकग्राउंड, मेरा एजुकेशनल बैकग्राउंड, मैं क्या हूँ, मेरे पॉलिटिकल बैकग्राउंड। लेकिन समटाइम कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको इनकी औकात दिखानी पड़ती है, उनके लेवल पे उतरना पड़ता है। अदरवाइज जिस सोसाइटी में हम मूव कर रहे हैं, जो कि बहुत ज्यादा मैनिपुलेटेड हो चुकी है, बहुत ज्यादा पोल्यूटेड हो चुकी है, और जहाँ हिपोक्रेसी इज पार्ट एंड पार्सल ऑफ द सोसाइटी, वहां पे आपको मूव करने के लिए बहुत हिम्मत चाहिए होती है, आपको इज्जत लेनी पड़ती है, छीननी पड़ती है, आपको अपने हक लेना पड़ता है। और जहाँ कंपैशन मोहब्बत की बात है, तो ये बात है, और आपने ये भी सुना होगा, रिस्पेक्ट बी गेट्स रिस्पेक्ट। आप जिसकी इज्जत करेंगे सामने से वो आपकी इज्जत करेगा, लेकिन अगर कोई आपकी इज्जत नहीं करता और आपके साथ बदतमीजी कर रहा है, तो आपको आपको जो है उसको रियलाइज कराना पड़ेगा, चाहे आप उसकी सतह पर उतर के करें, कुछ भी करें, लेकिन एटलीस्ट सामने वाले को अपने आप को डिग्रेड ना करने दें, अंडरएस्टिमेट ना करने दें, डिग्निटी। देखें, अब मैंने आपको अभी बताया कि मैं कराची यूनिवर्सिटी में जाती थी, तो मेरा एक स्टाइल था, बड़ा ट्रेडिशनल था, लंबा कुर्ता पहनना और चूड़ीदार पजामा पहनना और दुपट्टा पोनीटेल। लोगों को बड़ा ऑब्जेक्शन था कि ये लड़की हर वक्त पोनीटेल पहन वो बांधी हुई है, चूड़ीदार पजामा पहना हुआ है, क्यों ये आम लड़कियों की तरह नहीं है, क्यों ये दूसरों से बात नहीं करती। तो मुझे बड़ा वो किया जाता था, लोग मुझे पॉइंट आउट करते थे, लोग मुझसे दोस्ती करना चाहते थे, लोग आके बोलते थे हमें आपके स्केचेस बनाने। आई वाज लाइक नॉट देयर, बिकॉज आई हैड डन दिस कमिटमेंट विद माय फैमिली, विद माय ब्रदर्स एंड माय फादर एज वेल एंड माय मदर एज वेल। मैंने यूनिवर्सिटी में जाके कोई स्कैंडल नहीं बनाना, मैंने यूनिवर्सिटी में जाके कोई बॉयफ्रेंड नहीं बनाना, मैंने जाके वहां पे कुछ अकम्प्लिश करना है, और मैंने किया अल्हम्दुलिल्लाह। वो द पोजीशन होल्डर बोथ इन मास्टर्स एंड ऑनर्स, तो मैंने दिखाया कि मॉडर्निज्म में और वल्गैरिटी में फर्क है। तो जब मैंने चूड़ीदार पजामा पहना, मैंने अपनी अपनी फैमिली वैल्यूज को सामने रखा, हर उसको रखा, बैकग्राउंड को सामने रखा, अपने भाइयों की इज्जत को, अपने बाप की इज्जत को, और बड़ा एलिगेंटली और बड़े डिग्निफाइड मैनर में हमेशा अपने आप को कैरी किया। और कैफेशन की बात है, तो मैंने आज तक कभी किसी के साथ बदतमीजी नहीं की। आई डिडंट रिमेम्बर इवन अ सिंगल डे और एनी इवेंट जहां मैंने खुद जाके किसी को प्रोवोक किया या किसी से बदतमीजी की हो या किसी को टीज किया हो। हाँ, यूनिवर्सिटी में ऐसा होता था कि कुछ ऐसे ग्रुप्स होते थे लड़के लड़कियों के जो कंटिन्यूसली आपको पिस्ट ऑफ करते हैं, तो वो जब मुझे पिस्ट ऑफ करते थे, तो मुझे ये याद है कि मैंने लड़के और लड़कियां तो दूर की बात, लड़कों को थप्पड़ मारे और लोग उसे बहुत डरते थे, यार वो तो थप्पड़ मार देती है, और मेरे लिए पता नहीं लोगों को था या आगे लोग सांस रोक के यूं देखते थे। तो लेकिन जब मैं लोगों को इज्जत से मिलती तो मुझे प्यार भी बहुत मिला, मुझे लोगों ने बहुत प्यार भी दिया। और यही बात है कि आप लोगों से जितना झुक के हम्बल होकर, जितनी आजीजी से, जितने डाउन टू अर्थ होकर मिलेंगे, आपको इतनी इज्जत मिलेगी। दूसरा ये है कि आपको माफ करना पड़ता है जिंदगी में, बहुत सारी चीज़ों को इग्नोर करना पड़ता है। आप जब एक फैमिली में रहते हैं, जैसे मैं एक फैमिली में रहती हूँ माशाल्लाह, आई हैव गॉट अ जॉइंट फैमिली सिस्टम, वहाँ माशाल्लाह भाभियाँ भी हैं, बहनें भी हैं, उनके बच्चे भी, ऑफकोर्स वहाँ पे डिफरेंस ऑफ ओपिनियंस भी होते हैं, 10 चीज़ें होती हैं। तो जब आप उन चीज़ों को इग्नोर करके, टॉलरेट करके आप पेशेंस शो करते हैं, तो खुद ब खुद आपकी अपनी स्पेस बनती जाती है, और फिर उन्हीं उसी के बेस पे लोग आपसे मोहब्बत करके, आपकी निफ्यूज होते हैं, आपकी नीशेस होती हैं, और आपके घर में और मजीद छोटे बड़े लोग आते हैं, आपके रिलेटिव होते हैं, वो आपके आपके बिहेवियर के बेस पे आपको मोहब्बत देने लगते हैं। तो ये चीज़ें लाइफ में साइड बाई साइड चलती हैं, इसके बगैर जिंदगी नहीं चल सकती। वी कांट सर्वाइव एज ह्यूमन बींग विदाउट ऑल दीज थ्री कंपोनेंट्स ऑफ लाइफ, दैट इज डिग्निटी, कंपैशन एंड रिस्पेक्ट। बहुत शुक्रिया, बहुत जबरदस्त। जनाब निर्मला मगानी ने हमें ज्वाइन किया है शो पर। निर्मला पाकिस्तान की माशाल्लाह से बहुत अच्छी सूफी सिंगर हैं, बड़ा काम कर रही हैं इंडस्ट्री में। मोहम्मद अनवर नदीम साहब ने ज्वाइन किया हुआ है हमें, असद अली साहब ने भी ज्वाइन किया है, सुल्तान खान भाई वॉच कर रहे हैं, और जब्बार अली कयासी भाई कह रहे हैं अस्सलामुअलैकुम, नाइस शो कह रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया कयासी भाई, आपका शो पसंद करने का बहुत शुक्रिया। तो ये इश्यूज हमारी सोसाइटी में डिग्निटी के हवाले से नज़र आते हैं, लोग अपने आप को पुरवकार अंदाज में कैरी नहीं करते, किसी दूसरे का ख्याल नहीं रखते, कंपैशनेट नहीं होते, अपना जो है वो मसला हल करवाना चाहते हैं, दूसरे का अपना मसला मसला है, दूसरे का मसला जो है वो कोई मसला नहीं है।
इस तरह के इश्यूज हमारी सोसाइटी में नजर आते हैं, बाइज्जत बावकार तरीके से विद रिस्पेक्ट काम नहीं करते, बहुत सारे गलत तरीके जो है वो अपनाए जाते हैं अपना काम निकालने के लिए, उसमें पैसा, पावर, इन्फ्लुएंस, ये सारी चीजें इस्तेमाल की जाती हैं। तो ये इश्यूज हमारी सोसाइटी में बहुत ज्यादा पेनिट्रेट कर चुके हैं इन तीन चीजों के हवाले से। क्या ख्याल है आपका, आप इसमें सेकंड करेंगी मुझे? जी बिल्कुल, मैं आपको जो है आपके जितने भी थॉट्स हैं, आपने जितनी चीजें शेयर की हैं, आपने अपनी ओपिनियन, मैं इनको सेकंड करती हूँ, इनको एंडोर्स करती हूँ। और फोर्थ, लोग यहाँ पे एक्चुअली जब कुछ हमारे ट्रेंड्स होते हैं, पॉलिटिकल ट्रेंड्स भी होते हैं जो हमारी सोसाइटी में पेनिट्रेट कर जाते हैं, और उस पर लोग जो है जब किसी को कहना चाहिए ना, पावर जब बहुत ज्यादा मिल जाए तो लोग उसको जो है उसको ग्रांटेड लेने लगते हैं, उसका मिसयूज करने लगते हैं, और वो नहीं चाहते कि बिल्कुल रॉयल, डिग्निफाइड, एलिगेंट तरीके से या रिस्पेक्ट के साथ अपनी बात मनवाए और कही जाए, बल्कि लोग पावर को मिसयूज करके अपनी बात मनवाना चाहते हैं, जो कि गलत तरीका है, और वो ट्रिगर पैक करते हैं हमेशा। क्योंकि अब आजकल जो है पाकिस्तान की, चूंकि मैं पाकिस्तान में रह रही हूँ, पाकिस्तान के मसाइल को जानती हूँ, तो मुझे पता है यहाँ इतने सारे साइकोलॉजिकल इश्यूज जो है अराइज हो चुके हैं, क्योंकि लोगों के पास अनएम्प्लॉयमेंट है, यहाँ इन्फ्लेशन रेट बहुत बढ़ता जा रहा है, तो लोगों को बहुत ज्यादा क्रैंकी होते जा रहे हैं, साइकोलॉजिकल इश्यूज बढ़ते जा रहे हैं, डिप्रेशन बढ़ते जा रहे हैं, लोगों की बर्दाश्त की कुव्वत खत्म होती जा रही है। टेंपर, तो जब टेंपर लेस हो गए हैं, बिल्कुल टेंपर नहीं है उनके अंदर, टेंपर लूज कर देते हैं, टेंपर लूज कर देते हैं लोग बहुत जल्दी, टेंपर लूज कर जाते हैं। यहाँ लोगों को फील, अगर यहाँ लोगों को ये फील हो कि इनको एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, तो अब लोग रिटालिएट बैक करते हैं, और जब वो चीज रिटालिएट बैक होती है तो ऑफकोर्स उसका जो इम्पैक्ट होता है, उसका जो रिजल्ट होता है वो अच्छा नहीं होता। तो मेरे ख्याल में सोसाइटी में अगर ये चीजें आप डिग्निटी, टॉलरेंस, कंपैशन और रिस्पेक्ट, ये तीनों को हम साथ साथ जो है बैलेंस लेकर चलें, तो सोसाइटी में फ्रस्ट्रेशन और बहुत सारे मसले मसाइल को जो है इद्राक हो सकता है, खत्म हो सकता है। लेकिन चूंकि हम ये इतनी एक नफसा नफसी का दौर शुरू हो चुका है कि लोग, और ये अगर आप देखें जा साहब, तो ये जो रिस्पेक्ट है, कंपैशन है और डिग्निटी है, ये हमारे इस्लाम का भी बेसिक जो है तालीमात है। औरत को मर्द को पुरवकार तरीके से खुद को कैरी करने का हुक्म है, कि वो अपने आप को इस तरह रोल मॉडल बनाए कि सामने वाले अट्रैक्ट होके आपसे इस्लाम की तरफ रागिब हो, इस्लाम में दाखिल हो। डिग्निटी पे बहुत ज्यादा इस्लाम में स्ट्रेस करता है, एम्फसाइज करता है, इस तरह से इस्लाम ये बात पे बहुत ज्यादा स्ट्रेस करता है, एम्फसाइज करता है कि आप लोग सामने वाले को रिस्पेक्ट दें, तो आप जब इज्जत देंगे, आप तरीके से बात करेंगे तो आपको इज्जत मिलेगी। इस तरह से सोसाइटी में लव के उस पे भी, हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को देखते हैं, तो हमने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि सिर्फ बड़ों के साथ नहीं बल्कि बच्चों के साथ भी उन्होंने शफकत और मोहब्बत का सलूक किया, जिसकी वजह से एक उन्हें रहमतुल्लिल आलमीन का खिताब मिला। हमारे लिए हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रोल मॉडल है, और हम चूंकि उनकी लाइफ को हम फॉलो करते हैं, तो हमारे लिए बहुत जरूरी है कि इस्लाम के जो बेसिक कंपोनेंट्स हैं उनको हम अपने ऊपर इम्प्लीमेंट करें, अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करें, उनको फॉलो करें, ताकि सोसाइटी में बहुत सारी जो रेस्टलेसनेस है उसको खत्म किया जाए, उसको इराडिकेट किया जा सके, और बहुत सारे इश्यूज हैं, इनको इनको हम एड्रेस कर सकें, इनको इराडिकेट कर सकें। ठीक है, बिल्कुल ठीक है जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपके थॉट्स का। चूंकि आप पॉलिटिशियन हैं और पॉलिटिशियन को जो है वो तकरीर करना जो है वो कम से कम उसके लिए एक बेसिक इंग्रेडिएंट है, लाजमी है, उसको आना चाहिए, बोलना आना चाहिए उसको, ठीक है ना? ऐसे आप एग्री करेंगे, यहां तक तो एग्री करेंगे ना? जी मैं बिल्कुल एग्री करती हूँ। चलिए एक एक मैं आपको टॉपिक देता हूँ, ठीक है? उस टॉपिक पे आपने एक मिनट बोलना है, ठीक है? इसकी कोई आपको प्रिपरेशन नहीं करने की जरूरत है, जो आपके जहन में आ रहा है आप उस टॉपिक पे आपने बोलना है, ठीक है? टॉपिक है मेरे शहर के लोग। मेरे मेरे शहर के लोग मेरे शहर के लोग
इजाज़ साहब, मेरे शहर के लोग, मेरे कराची शहर के लोग बहुत अच्छे, बहुत बुढ़बार और बहुत रवादार हैं। उनमें और मेरे शहर कराची के लोग सबसे ज़्यादा तालीम याफ्ता लोग हैं। मेरे शहर कराची के लोगों का दिल इतना बड़ा है कि मेरा शहर मेट्रोपॉलिटन सिटी कहलाता है। यहाँ पे मेरे बलोची भाई भी मौजूद हैं, मेरे यहाँ महाजिद भाई भी मौजूद हैं, बजाते खुद सिंधी हूँ, मेरे यहाँ मेमन लोग भी मौजूद हैं, मेरे यहाँ बोहरी लोग भी मौजूद हैं, मेरे पास महाजिद भी हैं, यानी कि जिनको हम उर्दू स्पीकिंग कहते हैं। लेकिन मेरे शहर के लोग इतने इतने दरियादिल हैं कि वो अपने अंदर सब कुछ समो लेते हैं। मेरे यहाँ एक पठान भी रेडी लगा रहा है, मेरे यहाँ एक बलोची भी अपना जरिया माश कमा रहा है, मेरे पास मेरे शहर में एक उर्दू स्पीकिंग भी रह रहा है और रवादारी के साथ। एक पड़ोस से दूसरे पड़ोस से आप देखते हैं मुख्तलिफ कौमें और मुख्तलिफ बोली बोलने वाले लोग हैं, उनको हम बर्दाश्त करते हैं, उनको हम बहुत मोहब्बत से रहते हैं, बहुत प्यार से रहते हैं। और मुझे कराची के शहरियों पे फख्र है और मुझे बहुत फख्र है कि मैं कराची के से वाबस्ता हूँ, मैं कराची को बिलोंग करती हूँ और मैं कराची की सियासी जमात से वाबस्ता थी। और कम अज कम मैंने कराची के शहरियों के मसाइल को इन पर्सन जाके हल किया, उनको एड्रेस किया। उनके बहुत सारे पर्सनल इश्यूज थे, पर्सनल इश्यूज के अलावा इनके जनरल इश्यूज थे इलाके को लेकर, तो भी मैंने पर्सनली जाके विजिट करके उनको सॉर्ट आउट किया। तो मुझे अपने शहर कराची से बहुत प्यार है, सबसे बढ़ के मुझे कराची वालों से बहुत प्यार है। और मेरा शहर कराची और उसके कराची वाले इतने अजीम लोग हैं कि वो 70% जो है पाकिस्तान में जो है 70% से ज्यादा टैक्स देने वाले लोग हैं। तो आई एम प्राउड ऑफ बीइंग कराची आई और मुझे कराची वालों से बहुत मोहब्बत है। क्या बात है, बहुत जबरदस्त जनाब, आप इस टेस्ट में कामयाब हो गई। थैंक यू। ये मेरे एकदम से जहन में आया कि आपसे क्यों ना इस तरह की एक छोटी सी स्पीच ली जाए। बहुत शुक्रिया। और जनाब मोहम्मद अल्हा राव भाई कह रहे हैं कि एग्जैक्टली आई डू एग्री विद द ऑनरेबल गेस्ट दैट देयर आर सम डबल स्टैंडर्ड्स इन आवर सोसाइटी, वी डोंट डू व्हाट वी वांट फ्रॉम अदर्स। बिल्कुल, हम वो नहीं करते जो दूसरों से हम चाहते हैं कि वो करें, हम खुद नहीं करते वो। और फिर कहते हैं कि पर्सनालिटी बिकम्स द वे यू टॉक, द वे यू वॉक, डिसीजन जो हम लेते हैं, फैसले करते हैं, एंड द वे यू वियर। हाँ जी बिल्कुल, जो आप पहनते हैं उस तरह की सोसाइटी बनती है, विच वी आर फेसिंग अनडाउटेडली बिगेस्ट लैक इन आर सोसाइटी। हाँ, ये सबसे बड़ा मसला है कि ये इंग्रेडिएंट्स हमारी सोसाइटी में से वाकई जो है वो कम हो गए हैं। डबल स्टैंडर्ड हम लोग कहते कुछ हैं, करते कुछ हैं। इंटेग्रिटी इसको मैं कहता हूँ कि से व्हाट यू डू, डू व्हाट यू से, हमारे यहाँ नहीं है अनफॉर्चुनेटली। ये बड़ा मसला है। तो जब एक इंटीग्रिटी लेस सोसाइटी हो जाएगी तो फिर उसमें जाहिर है कि सर्वाइव करना मुश्किल हो जाता है। जो लोग कहते हैं वो करते नहीं है और जो वो करते हैं वो कहते नहीं है। तो इसलिए बड़ा जबरदस्त मसला है ये। सॉरी टू से बट वी आर आइडियलिस्टिक नेशन, नॉट अ रियलिस्टिक वन। हाँ जी बिल्कुल। तो इंशाल्लाह इस टॉपिक पे आपसे जरूर बात की जाएगी तलहा भाई, कि हम रियलिस्टिक नेशन कैसे हम बन सकते हैं। तो जब आप शो पर तशरीफ लाएंगे तो इस के बारे में हम जरूर बात करेंगे। एस्टर जेन हैज जॉइंड द शो। एस्टर, थैंक यू सो मच फॉर हॉपिंग ऑन द शो, really appreciate it. Today we have a great politician of Pakistan, her name is Shama Munshi, and we are talking about dignity, compassion and respect. So thank you so much for hopping on the show. Talha Rao is saying well done Ms. Shama, at last a politician won the task. Yes bilkul janab, to ye politician ke liye bahut zaruri hai janab ke ekdam se fil badi कहीं पे भी खड़े हुए लोगों के सामने खड़े होकर के बोलना शुरू कर दिया तो उससे बड़ा फर्क पड़ता है। हमने सोसाइटी में डिग्निटी के हवाले से, कंपैशन के हवाले से, रिस्पेक्ट के हवाले से इश्यूज हमने डिस्कस किए। और अब हम ये चाहते हैं शमा मुंशी साहिबा कि आप हमें ये एडवाइस करें कि इन चीजों पे हम क्या प्रैक्टिकल एक्शन क्या करें, इन तीनों टॉपिक्स पे जो हमारे हैं, डिग्निटी को हम कैसे क्रिएट करें अपनी सोसाइटी में, कंपैशनेट हम कैसे बने दूसरों के लिए, रिस्पेक्टफुल कैसे बने दूसरों के लिए।
अभी आपने अभी खुद आपने अभी एक जो है इशू रेस किया कि हमारे यहाँ हिपोक्रेसी बहुत ज्यादा है, डबल स्टैंडर्ड बहुत ज्यादा है, और जब जहाँ डबल स्टैंडर्ड होते हैं, जहाँ हिपोक्रेसी होते हैं, हम अपने लिए तो कुछ और चाह रहे होते हैं लेकिन दूसरों से कुछ और एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं, तो ऑफकोर्स फिर उसके बाद हम कैसे कैसे हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आप एक कंपेशनल सोसाइटी को प्रमोट कर सकते हैं, आप डेवलप कर सकते हैं, ऑफ कोर्स नहीं कर सकते जहां मुनाफकतें होती हैं, जहां दो डबल जो स्टैंडर्ड्स होते हैं, आपके पास दोहरे मेयारात होते हैं, अपने लिए कोई दूसरों के लिए कोई, तो ऑफ कोर्स उस वक्त हम एक डिग्निफाइड कंपैशनेट सोसाइटी नहीं देख सकते, आप पे मोहब्बत का जज्बा परवान नहीं चढ़ सकता, क्यों नहीं कर सकता, क्योंकि आप अपने लिए सब कुछ अच्छा सोच रहे होते हैं, सामने वाले के लिए आप नेगेटिव थॉट्स रखते हैं, और आप उसमें ऑफकोर्स लाइक मैं अगर ड्राइव करती हूँ तो मैं अगर मैं सिग्नल फॉलो ना करूँ मैं उसको वॉलेट करके चल जाऊँ, लेकिन मेरे साथ कोई बंदा खड़ा हो, फर्ज करें कोई प्राडो वाला खड़ा हो, कोई वीगो वाला खड़ा हो, और उसको वॉलेट करके चला जाए और मैं उसको गालम गलौज शुरू कर दूँ, तो वी आर आई एम स्टैंडिंग माई सेल्फ, मैं वो गाली पक के, मैं वो मुंह से बकवास निकाल के अपने अंदर से वो डिग्निफाइड पर्सनालिटी को मैं खुद सबोटेज कर रही हूँ, और जो है जब मैं खुद एक रोल मॉडल नहीं बनती, मैं खुद प्रैक्टिस को इम्प्लीमेंट नहीं करती कि मैं रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करूँ, तो ऑफकोर्स मैं कैसे सामने वाले से एक्सपेक्ट कर सकती हूँ कि वो मुझे मुझे रिस्पेक्ट करेगा या मुझे उसी तरह से रेसिप्रोकल जो है वो करेगा। तो इन चीजों को इम्प्लीमेंट करने के लिए जो सोसाइटी की बेसिक्स है, हमें अपने अंदर जो है बर्दाश्त, अपने अंदर तहमुल और अपने अंदर से मुनाफिकत और झूठ को खत्म करना पड़ेगा। और दूसरी चीज ये कि मैं सॉरी थोड़ा सा टॉपिक से एक्सीड करेगा, लेकिन देयर इज अ लॉट ऑफ एक्सप्लॉयटेशन ऑफ वुमेन वुमेन फोक इन पाकिस्तान। हम औरतों को बहुत ज्यादा डिग्रेड करते हैं, स्टिल हम 21st सोसाइटी में दाखिल हो चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद हम औरत को बहुत कम कर समझते हैं, उनको बहुत इंफीरियर बींग समझते हैं, और अगर खुदा ना खास्ता एक औरत अकेली या तन्हा या कोई चैलेंज फैक्टर के बाहर निकलेगी तो हम उसको डिग्रेड करते हैं, हम उसका करेक्टर असैसिनेशन करते हैं, हम उसके ऊपर ब्लेम गेम्स करते हैं जिससे कि उसकी शख्सियत मजरूह होती है, वो इतनी डिमोरलाइज होती है कि वो परेशान होकर घर में सिक्लूड होने को, कन्फाइंड होने को ज्यादा प्रिफेयर करती है। तो ये गलत चीज है, जब हमारे मेरे घर की बेटी निकलेगी, मेरे घर की बहन निकलेगी, तो मैं ये चाहती हूँ कि उसको इज्जत मिले, तो जब दूसरे के घर की बेटी निकले, जब दूसरों की बहन लड़की निकले पढ़ने के लिए, जॉब करने के लिए, बस स्टॉप पे, तो मेरी इक्वली उतना ही फर्ज बनता है कि मैं उस बहन बेटी माँ को उतनी ही इज्जत दूँ जितनी कि मैं अपनी माँ बहन बेटी के लिए चाहती हूँ। जब मैं किसी के ऊपर फिंगर पॉइंटिंग करूँगी तो ऑफकोर्स वो फिंगर पॉइंटिंग मेरे ऊपर भी पलटेगी। तो सोसाइटी में सारी चीजों को बैलेंस रखने के लिए जरूरी है कि आप खुद प्रैक्टिकल रोल मॉडल बने, आप अपने अंदर बर्दाश्त करें। लेकिन एजाज साहब, मैं एक चीज को निगेट भी करना चाहूंगी कि अगर कोई आपके साथ डिसरिस्पेक्टफुल मोड में मिलता है और आपको घड़ी घड़ी जो है इंसल्ट करने की कोशिश करता है, ह्यूमिलिएट करने की कोशिश करता है, या आपको किसी भी तरह से मतलब अंडरस्टिमेट करने की कोशिश करे, तो आपका भी फर्ज बनता है कि फिर उसको बराबर का शट अप वॉल दें। अदरवाइज ये सोसाइटी जिस ट्रैक पर चल पड़ी है उसके बगैर ऐसे लोगों को सही करना पॉसिबल नहीं है। तो मेरा तो चूंकि मैं माशाल्लाह सात भाइयों की बहनों में बार बार बता रही हूँ, तो मेरी सियासी तबीयत खुश नहीं है, मैं उसको क्रेडिट अपनी फैमिली को दूंगी, अपने भाइयों को दूंगी कि मेरी सियासी तबीयत से ज्यादा मेरे भाइयों ने मुझे जिस तरह से पाला पोसा बड़ा किया, उन्होंने मेरे अंदर एक चीज डाल दी थी, दैट वॉज द एलिमेंट एंड दी ऑफ सेल्फ स्टीम एंड सेल्फ रिस्पेक्ट। जहां कोई मेरी सेल्फ स्टीम को और मेरे सेल्फ रिस्पेक्ट को मतलब जो है क्रश करने की कोशिश करेगा, ऑफ कोर्स मैंने जाकर उसको एंटरटेन नहीं करना, मैंने उसको आगे दो जो है मैं छोटी सी एग्जांपल कोट करूंगी। घर का मेरा एसी कुछ प्रॉब्लम खड़ा था मेरा रूम का, तो आई विविडली रिमेम्बर मैं एक दुकान पे गई, मैंने कहा वहां पे वो शॉपकीपर बंद था, तो मैंने बराबर वाले टेलर्स को कहा कि अंकल कहाँ है एसी वाले, तो उन्होंने कहा वो गए हुए हैं।
मैं कहा ओके मेरा आप नंबर लिख कर रखें. और ही डिडंट न्यू अबाउट माशा, ही डिडंट न्यू अबाउट माय पॉलिटिकल बैकग्राउंड, ही डिडंट न्यू अबाउट माय फैमिली बैकग्राउंड. क्योंकि मैं बहुत आम से तरीके से मैंने गाड़ी की चाबी उठाई और मैंने जाके उसके पास एसी वाले के पास चली गई. तो डैड का व्हाट ही डिड डू कि नेक्स्ट ईयर मेरे पास कॉल्स आने शुरू हो गए फ्रॉम वेरी अर्ली मॉर्निंग. मुझे कॉल्स आ रहे हैं कभी किसके, कभी किसके, कभी किसके. तो आई जस्ट लॉस्ट माई टेम्परमेंट विच आई डिडंट वॉन्ट टू. तो जब मैं देन आई डिसाइडेड नहीं दिस इज द हाई. जब मैंने 36, 37, 38 कॉल रिसीव की देन आई डिसाइडेड कि मैंने इस चीज को जाके इसी वक्त इराडिकेट करना. और इराडिकेट किस तरह करना है कि सामने वाले को अच्छा सा मैसेज करना हो जाए मतलब आस पास के सारे लोगों को. देन मैं वहां दुकान पे गई, वहां पे दी वो आपको पता है जो हमारे यहाँ के तबका सा होता है वो टेलर तबका, जोर से गाने लगे हुए हुहा ही ये वो, किसी की माँ बहन की औरत की इज्जत नहीं है. मैं गई मैंने कहा गाने बंद कर. एंड ही वॉज लाइक जी मैंने कहा गाने बंद कर. देन ही हैड टू स्विच ऑफ देयर यू नो सॉन्ग व्हिच ही वाज सेइंग. तो मैंने कहा कि कौन मुझे कॉल कर रहा है. तो ऑफ कोर्स आई हैड टू यूज फ्यू वर्ड्स व्हिच वर लाइक अब्यूसिव, नॉट अब्यूसिव बट वेरी हार्श. तो मैंने उनको उनके लेवल पर उतरे कहा अगर आप किसी की कॉल एक सिंगल कॉल भी आती है तो यहाँ कोई कोई नहीं रहेगा और फिर यू विल हैव टू फेस अ म्यूजिक. तो उस वक्त मैंने कोई थ्रेट यूज नहीं की अपनी फैमिली बैकग्राउंड की, अपनी पॉलिटिकल बैकग्राउंड की, कुछ भी नहीं. मगर बीइंग अ डिग्निफाइड लेडी मुझे मेरा हक पता है, मुझे अपने राइट की अवेयरनेस है, मुझे पता है मुझे अगर कोई शख्स किसी भी तरह से हरासमेंट कॉज करेगा तो मैंने जाकर उसका ट्रीटमेंट कैसे करना है. तो मैंने जाकर उसको बड़े अच्छे तरीके से मैंने वहाँ शट अप कॉल किया. बिलीव यू एजाज साहब उस दिन से आज तक मुझे कोई एक सिंगल कॉल नहीं आई इस तरह की कि आपको के वो बंदा मुझ पे लट्टू हो गया बला बला बला. आपको उतरना पड़ता है, आपको लोगों को रिस्पेक्ट करवानी पड़ती है. Exactly. और आप बिलीव यू मी एजाज साहब उसके बाद में जान बूझ के डेलिब्रेटली आई पास्ड ऑन फ्रॉम डैश ड्रॉप ट्वाइस एंड थ्राइस टू मेक देम रियलाइज कि हर औरत की इज्जत होती है. अगर एक औरत ने लड़की ने आपको आके फोन नंबर दे दिया कि आप बराबर वाले को दे दीजिएगा तो इसका मतलब ये नहीं कि आप मुझे कॉल करने लगे. Exactly. और आप मुझे परेशान करने लगे. बिल्कुल सही. या बहुत सारी चीजों को आपको लोगों को रियलाइज भी कराना पड़ता है क्योंकि जहां मैं देख रही हूँ कि हमारे लोग एजुकेटेड होते जा रहे वही मेंटली वो जो है वो सिक होते जा रहे, बहुत सिक सोसाइटी होती जा रही है. और इनकी सिकनेस रिमूव करने के लिए आपको समटाइम बहुत ज्यादा रिएक्ट करना पड़ता है. हम मॉरली बैंकरप्ट हो रहे हैं, मसला ये है मॉरली. ऑफ कोर्स आई डू एग्री मॉरली हम बहुत करप्ट हो चुके हैं. अच्छा जी हाजी खान फरोज भाई हमारे साइकिलिस्ट हैं जो जनाब नॉर्थ टू साउथ ऑल द वे फ्रॉम नॉर्थ टू कराची साइकिल पे पीस प्रमोट करते हैं माशाल्लाह से. हाजी खान फरोज कह रहे हैं सलाम अलैकुम. वालेकुम अस्सलाम जनाब, बहुत शुक्रिया. इकरामुल्लाह खान भाई भी हमारे साथ हैं. नजाकत जैदी भाई ने हमें ज्वाइन किया हुआ है. नजाकत भाई बहुत शुक्रिया. इकरामुल्लाह खान कह रहे हैं गुड जॉब, थैंक यू सो मच. हाजी खान फरोज भाई कह रहे हैं कि बहुत अच्छी डिस्कशन है माई सिस्टर, थैंक यू सो मच जनाब, बहुत शुक्रिया आपका पसंद करने का. इकरामुल्लाह खान भाई कह रहे हैं कि वेरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट द सोसाइटी शुड नो. एब्सोल्युटली बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हम आज डिस्कस करने बैठे हैं. समरीना कुरैशी हमारी यहाँ पर द वेल्थ प्लेटफॉर्म की सीईओ हैं और रियल्टर हैं और बहुत जबरदस्त शख्सियत के मालिक हैं हमारी बहन. बहुत शुक्रिया समरीना आपका शो पे आने का. हाजी खान फरोज भाई कह रहे हैं कि सिस्टर आपकी जुर्रत को सलाम, बहुत शुक्रिया जनाब, क्या बात है. थैंक यू सो मच. इकरामुल्लाह खान भाई कह रहे हैं कि और ये सिस्टर सही कह रही हैं कि लट्टू के भूत लातों के भूत बातों से नहीं मानते. हाँ जी बिल्कुल, लातों के भूत हम लोग हो चुके हैं, हमारा कुछ मिजाज इस तरह का हो गया है. एक सवाल और इस पे रेज होता है, हमारी सोसाइटी इस तरह की नहीं थी क्षमा, ठीक है ना. हाँ ये मैं ऐसा नहीं कहूंगा कि हम लोग बिल्कुल दूध से धुले हुए थे या हमारे जमाने में या हमसे पुराने लोग जो हैं कि वो कभी किसी लड़की को नहीं छेड़ा. हाँ छेड़ा होगा लेकिन इतनी ज्यादा डेस्परेशन और इतने ज्यादा जो गैर अखलाकी हरकतें आजकल हो रही हैं उतनी ज्यादा नहीं थी.
क्या कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर है कि हमारे मोरल और हमारा एटीट्यूड और हमारा बिहेवियर इस तरह का हो गया है आपके ख्याल में? क्या ये मीडिया मेरे है, ख्याल सोशल में मीडिया है, टेलीविजन इसमें है, केबल है, डिश नेटवर्क है, क्या है ये चीजें? जहां तक हम अपने पेरेंट्स से सुनते हैं, अपने बड़े भाइयों से, अपनी दादी से, अपनी नानी से जो हम बातें सुनते हैं, तो हमें लगता है कि पहले वक्तों में मॉरल वैल्यूज की बहुत कदर होती थी, उनको बहुत चैरिश किया जाता था। लेकिन अब चूंकि आप एक खातून को देख लें जो कि एक माँ है, वो सुबह उठते ही उसकी फर्स्ट प्रायोरिटी होती है कि अभी उसने वो वॉशरूम नहीं गई, उसने पेस्ट नहीं किया, उसने मुंह नहीं धोया, सबसे पहले उठ के वो अपना फेसबुक देखती है, वो उठ के अपना व्हाट्सएप देखती है। इवन आप होटलिंग करने जाए, होटलिंग का मतलब क्या है? होटलिंग का मतलब ये है कि आप अपनी फैमिली के साथ गए, एक सोशल गेट टाइम टुगेदर। गुजारने के लिए, बिल्कुल बिल्कुल। पहले की जो गेट टुगेदर्स होती थी उसमें हम सराउंडिंग्स में घुल मिल जाते थे, मिंगल करते थे अपनी फैमिली मेंबर्स के साथ। अब हमारे फैमिली मेंबर्स हमारे लिए कोई मानी नहीं रखते, हमारे लिए वो फेक सोशल मीडिया, वो हमारे लिए ज्यादा अहमियत रखता है। सोशल मीडिया पे हमारे रिश्ते और अहबाब, हम उनको ज्यादा फोकियत देते हैं बनिस्बत उनके जो हमारे हमारे इर्द गिर्द मौजूद हैं। वो रिश्ते जिनकी हमें उस वक्त कदर होती है, खुदा ना खास्ता अल्लाह ना करे जब वो आंख बंद कर जाते हैं, तो आपके साथ आपका बच्चा बैठा हो, आपके साथ आपका जो छोटा बैठा हो, जब आप वो देखेगा कि मेरी माँ, मेरी बहन, मेरा भाई मुझे इग्नोर कर रहा है, ठीक है, उसने मेरे ऊपर कोई चेक एंड बैलेंस नहीं रखा, वो मुझे कोई मॉरल वैल्यूज इनकल्केट करने के बजाय वो मोबाइल में लॉस्ट है और अपनी चीजों में लॉस्ट है, और आप कोई मॉरल वैल्यूज पे आप एक्सरसाइज नहीं कर रहे, आप कोई चीजें उनको नहीं सिखा रहे, और आप जो है अपनी फैमिली, अपने रिलेटिव से अपने ताल्लुकात बेहतर करने के बजाय आप सोशल मीडिया पे फेक ताल्लुकात बढ़ाने पे ज्यादा बिलीव करने लगे, तो आप क्या समझते हैं, आप कैसे आप सोसाइटी में आप जो है कंपैशन नेट फीलिंग को जो है आप प्रमोट कर सकते हैं? नहीं कर सकते। ये सोशल मैं आई एम नॉट अगेंस्ट दी सोशल मीडिया एंड ऑल, ऑफ कोर्स दे आर द बेसिक इंग्रेडिएंट पार्ट पार्सल ऑफ आवर सोसाइटी नाउ, लेकिन आप देखिए इसकी वजह से हम क्या खो रहे हैं, हम अपने एसेंस खो रहे हैं, हम अपने रिश्तों का एसेंस खो रहे हैं, हमारे रिश्तों की खूबसूरती, हमारे घर कब्रिस्तान बन चुके हैं, हम घरों में घुसते हैं तो ऐसा लगता है कि हमारे घर कब्रिस्तान है, सन्नाटे बोल रहे हैं। एक आई विविटली रिमेम्बर जब मेरे फादर घर पे आते थे, हम कहते थे डैडी अस्सलामुअलैकुम, हम सारे बहन भाई डैडी की तरफ भागते थे, लपकते थे, डैडी बाबा हैज कम बैक, और हमें बड़ा अच्छा लगता था, हम सब एक जगह बैठ के खा रहे होते थे, फील होते थे, रात के वक्त हम बैठे गार्डन में जाके बैठते थे, मम्मी डैडी और बहन भाई बैठे होते, तो बहुत सारी पुरानी बातें सुनते थे, सीखते थे। लेकिन आज अगर हम दो लोग भी, चार लोग भी फैमिली की एक जगह बैठे, तो हम अपने रिलेटिव को नो करके हम सोशल मीडिया पे हम फोकस कर रहे होते हैं, तो ऑफकोर्स इन हालात में हम किसको ब्लेम करें? हमने केबल हो गया, या फिर आपके केबल्स पे जो जिस तरह की गंदी मूवीज चलाई जा रही होती है और सोशल मीडिया पे जो वल्गैरिटी को प्रमोट किया जा रहा है, उसके बाद हम क्या एक्सपेक्ट करते हैं अपने यंगस्टर्स के? हम उनको कुछ भी नहीं कह सकते, क्योंकि जब मैं अपने आप को सही नहीं करूंगी तो मैं अपने यंगस्टर्स को कैसे कुछ कह सकती हूँ? बहुत ज्यादा मतलब ये कि हम सोसाइटी में मॉरल करप्शन बहुत ज्यादा राइज पे है, वो इसकी वजह से और सिर्फ ये है कि हम जो है फेक चीजों की तरफ ज्यादा मतवजा हो गए, फेक चीजों में ज्यादा अफेक्ट कर रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है आपने। और जनाब हमें इमदाद अली भाई ने ज्वाइन कर लिया है। एस्टर जेन इज सेइंग ब्रावो, थैंक यू सो मच एस्टर फॉर योर अप्रिसिएशन। वी आर डिस्कसिंग द three basic ingredients for a peaceful and healthier society that we have unfortunately lost. We have lost our dignity, we have lost our compassion, we have lost our respect. So we are trying to focus on these issues and try to find a way how we can regain our dignity in the society, compassion and love for others, and in fact the respect of others and self-respect. You know, if we do respect others, they will respect us. If we don't respect others, we will have no respect.
And so it's true about compassion. If we are compassionate about others, they will love us. They will care about us. If we don't, then how can we expect to have some compassion or dignity? So thank you so much for your appreciation. I really appreciate it. Rihanna Osmani, behan ne bhi join kiya hai. Rihanna, thank you so much for coming on the show. Mohammed Idris Farooq saab ne bhi join kiya hai. Bahut shukriya. Mariam Malik ne hume join kiya hua hai Istanbul, Turkey se. Aur ye wahan par PhD kar rahi hain, Estonia se safar kar rahi hain. But great, great person mere show par aa chuki hain. Aap log inki baatein sun chuke hain. Aapne bahut pasand kiya. Salahuddin bhai ne bhi join kiya hua hai. Salahuddin bhai, aapko happy birthday. Aapka belated. Thank you so much. And I hope you will arrive soon in US. Thank you so much. चले जनाब शो को कंक्लूड करते हैं. शमा, थैंक यू सो मच. आप चलते चलते क्या मैसेज है आपका हमारी कॉम के लिए, यूथ के लिए, क्योंकि ये हमारा शो जो है यूथ की एम्पावरमेंट के हवाले से होता है, तो यूथ के लिए हमारी क्या आपका मैसेज है और कॉम के लिए क्या मैसेज है ओवरऑल? कॉम को, पाकिस्तानी कॉम को तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं ये मैसेज कन्वे करना चाहूंगी कि स्टैंड बिसाइड योर your armed forces. We are literally passing through a very crucial situation of the history of Pakistan. We need to be united. We need to stand beside our armed forces. We will have to show confidence on them, and we need to, because we are nothing without our armed forces. Or dusra main ye kahungi ki try to have patience and tolerance and ignore the things which ignite you, your feelings. वो चीजें जो आपको भड़का रही हैं, आपको गुस्सा दिलाती हैं, उनको अवॉइड करें. क्योंकि जो तीन कंपोनेंट्स हैं जिनको आज हमने डिस्कस किया, जिसमें रिस्पेक्ट है, डिग्निटी है, कंपैशन है, आप सोसाइटी में जब आप चीजों को इग्नोर करते हैं तो उसी वक्त आप मोहब्बत और रिस्पेक्ट दे सकते हैं. इसके बगैर आप जो है सर्वाइव करना बहुत मुश्किल है. और मैं ये यूथ को स्पेशली कहना चाहूंगी, प्लीज फोकस ऑन योर स्टडीज. और आप ही लोगों के लिए, इकबाल ने कहा था कि आसमान जो है आप ही लोगों के लिए, आप ही शाहीन है और आप ही हमारे मुल्क और कौम की तकदीर है. और आप हमारे लिए एक बहुत बड़ा एसेट साबित हो सकते हैं जब आप अपनी एबिलिटीज को आप एक पॉजिटिव वे में जो चैनलाइज करते हैं, और सोशल मीडिया पे कम से कम टाइम गुजारे, अपनी स्टडीज पे ज्यादा फोकस कीजिए. और शुरू से रिमाइंड भी रखिए कि व्हाट यू हैव टू डू इन द फ्यूचर, ताकि आप एक ट्रैक पे रहें और उससे आप डिविएट ना करें. और पेरेंट्स को, अपने एल्डर्स को बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट कीजिए, क्योंकि आपके जो इर्द गिर्द के जो रिश्ते हैं बहुत खूबसूरत होते हैं. अगर आप जिंदगी में इन रिश्तों को खो दें तो फिर आपके पास से पछतावा के अलावा कुछ नहीं मिलता. तो उन लोगों को जो आपके इर्द गिर्द मौजूद है, उन्हें चेरिश करें, उनको ओन करें, और उनसे बहुत प्यार और मोहब्बत और इज्जत के साथ रहें, और बहुत डिग्निफाइड मैनर में अपनी लाइफ को जो है स्पेंड करने की कोशिश कीजिए. बहुत शुक्रिया आपके मैसेज का. एक और मैसेज आ गया है, मैं लेना चाहूंगा. आरीना समोएलोवा हैज जॉइन. आरीना, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द शो. इकरामुल्ला खान भाई ने लिखा है, फरमाते हैं कि मेन रीजन वी आर डाइवर्टेड आवरसेल्फ फ्रॉम आवर कल्चरल वैल्यूज, द न्यू जनरेशन बिकेम सेक्सुअल लस्टी, द रोल ऑफ ऑल दिस इलेक्ट्रॉनिक एंड सोशल मीडिया, द इस्लामिक स्कॉलर्स डिन परफॉर्म देयर ड्यूटी, एंड बीइंग अ मुस्लिम वी आर नॉट अडॉप्टिंग आवर इस्लामिक वैल्यूज. ये इन्होंने कमेंट किया है. आप कुछ कहना चाहेंगे इस पे? ऑफ कोर्स आई डू एग्री विद हिम कि हम जो है इस्लामिक वैल्यू से, अपने इस्लामिक टीचिंग से, इस्लाम से काफी दूर जा चुके. हमें बहुत जरूरी है कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के साथ साथ साहबा कराम की जिंदगी, अज़वाज नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज की जिंदगी को रोल मॉडल बनाए, इनसे सीखें, और उनको उन चीजों को कॉन्ट्रोवर्शियल बनाने के बजाय और कॉन्ट्रोवर्सी को डिक आउट करने के बजाय हम इस्लाम को अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करें. क्योंकि हम वेस्टर्न वर्ल्ड में देखते हैं कि दो वो एलानिया इस चीज को नहीं मानते, वो इस्लाम को नहीं मानते, लेकिन उन्होंने सारी इस्लाम की जितनी भी वैल्यूज हैं, जितनी भी तालीमात हैं, वो अपनी लाइफ में प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट की है, और वो उनको उन वैल्यूज से चेरिश करते हैं.
जैसे लाइक हम देखते हैं बड़ों की रिस्पेक्ट करना, ये चीज इस्लाम में है। बच्चों से मोहब्बत और शफकत का बर्ताव करना, वो हम देखते हैं, वो हम वेस्टर्न वर्ल्ड में देखते हैं कि वहाँ बच्चों पे लाइक किसी तरह का वॉयलेंस नहीं किया जाता, उनको टॉर्चर नहीं किया जाता स्कूलों में या घरों में कि अपनी बात मनवाने के लिए या पढ़ाने के लिए। जबकि हम यहाँ सॉरी टू से हम पाकिस्तान के मदरसों में देखते हैं जहाँ पे सो कॉल्ड इस्लामी तालीमात दी जाती है, वहाँ का जो एक मुल्ला होता है वो बच्चों के साथ कितना जाबर होता है, वो किस तरह से सब्जुकेट कर रहा होता है, बच्चों के साथ कितना वॉयलेंट होता है, और फिर जिस तरह की अब उनकी सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन शुरू हो गई है और सेक्सुअल हरासमेंट होती है। तो मेरे जैसा कोई शख्स हो, मैं तो कभी भी शायद अपने बच्चे को किसी मौलवी के हवाले ना करूँ। तो ये सब इसलिए कि हम बातें तो करते हैं मजहब की, लेकिन हमारे अंदर जो है मुनाफिकत कूट कूट के बढ़ गई। मुनाफिकत इसलिए बढ़ गई है कि हमने अपनी लाइफ में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को, हमने अपनी लाइफ में सोशल मीडिया को बहुत ज्यादा, जो कि एक फेक वर्ल्ड है, वो हमने उसमें बहुत ज्यादा उसको ग्लैमराइज होकर हम उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं, उसके ग्लैमर को देखे हम अट्रैक्ट होते हैं, जबकि हम अपनी लाइफ की, अभी जैसे आपने बताया, हम रियलिटी से बहुत दूर हैं, हम आइडियलिस्टिक सिचुएशन में रह रहे हैं और हम सारी चीजों को आइडियलाइज करते हैं। जो हमारे पास बेटर रियलिटीज है हम उनको एक्सेप्ट नहीं करते, उनको अवॉइड करते हैं, उनसे भागते हैं, जिसकी वजह से जो जो आज मसले मसाले हमारी सोसाइटी को दरपे, उसके उससे हम जो है हम किनार होते हैं। जबरदस्त, बहुत शुक्रिया। चले जनाब इकरामुल्ला भाई, आपके कमेंट का बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बहुत गहरी बात लिखी, बहुत शुक्रिया। और मोहम्मद तलहा राव भाई कह रहे हैं कि इंडीड गुड एडवाइस फॉर यूथ, जजाकल्ला खैर, थैंक यू सो मच जनाब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और इकरामुल्ला भाई कह रहे हैं कि अप्रिशिएटेड योर शो सर, बाय फ्रॉम पेशावर, थैंक यू सो मच जनाब फॉर योर लव एंड कंपैशन, अप्रिशिएट इट, बहुत बहुत शुक्रिया। ये शो सिर्फ आप लोगों की रहनुमाई के लिए और आप लोगों की वजह से ये शो चलता है, ये कामयाब होता है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग पसंद करते हैं। चले शमा, हमारा वक्त हुआ चाहता है शो खत्म करने का, और ड्रीम्स टेलीविजन की तरफ से, द एजाज कुरैशी शो की तरफ से, मैं अपनी तरफ से, मेरी तमाम टीम की तरफ से, तमाम व्यूअर्स जिन्होंने लाइव शो देखा और कमेंट किए, या जो लोग बाद में इसकी रिकॉर्डिंग वॉच करेंगे और अपने टाइम जोन के मुताबिक और कमेंट करेंगे, तमाम की तरफ से आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने कीमती वक्त में से हमारे लिए वक्त निकाला और इतनी अच्छी अच्छी बातें हमारे साथ डिग्निटी, कंपैशन और रिस्पेक्ट के हवाले से आपने शेयर की, बहुत शुक्रिया। Thank you so much, Zaza Saab. It was such a nice program doing. It was such a nice program with you, and I am like literally humbled that you invited me. Inshallah, I will be a part of your program onward. Inshallah. Thank you. Inshallah, soon. Thank you. Allah Hafiz. Assalamu alaikum. Allah Hafiz. Viewers, ये थी शमा मुंशी जो पॉलिटिशियन हैं और मेनलो पार्क यूएसए इनका ताल्लुक है, कराची में मुकीम हैं और बड़ा इनकी कंट्रीब्यूशन है पॉलिटिक्स के हवाले से, और मैं इनकी बातें सुन के बहुत मैं महसूस हुआ और बहुत मुझे मज़ा आया, इतनी इंफॉर्मेटिव बातें इन्होंने की और हमारे लिए बहुत अच्छा पैगाम इन्होंने दिया, एक कौम के लिए पैगाम और स्पेशली यूथ के लिए पैगाम इनका बहुत ज़बरदस्त था। हम इस प्रोग्राम को किस तरह बेहतर बना सकते हैं, आपकी आरा का हमेशा इंतजार रहता है, आप बताइए आपको शो कैसा लगा, किस तरह हम इसको और बेहतर बना सकते हैं, क्योंकि इम्प्रूवमेंट की हर चीज़ में गुंजाइश होती है। आप तमाम दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया, अपना और अपने आसपास के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिए, मुझे इजाज़त दीजिए, अगले शो में अगले मेहमान के साथ इंशाल्लाह फिर हाजिर खिदमत होगा, इजाज़त को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम।